बोला जाता है। इस जगह कुछ ऐसा हुआ कि कोरोमंडल एक्सप्रेस अपनी पटरी से उतर गई, पलट गई, मालगाड़ी के ऊपर चढ़ गई, कुछ डिब्बे दूसरी मेन लाइन पर भी फिक गए, जिसकी वजह से साइड से गुजर रही यशवंतपुर हावड़ा सुपरफास्ट एक्सप्रेस के पीछे के 2 डिब्बे इन डिब्बों से टकराए और वो भी डिरेल होकर फिक गए। हम इस वीडियो में पॉलिटिक्स नहीं पेलेंगे कि रेल मंत्री को इस्तीफा देना चाहिए या नहीं, या राहुल और ममता को इस मुद्दे पर राजनीति करनी चाहिए या नहीं, बल्कि हम इस वीडियो में अपना फोकस इस पटरी बदलने वाली जगह यानी पॉइंट पर रखेंगे। 3D एनिमेशन की मदद से ये समझेंगे कि रेलवेज मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने जिस इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम